तो दोस्तों अपने ये ट्रैवल इंडिया व्लॉग 1.0 चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बाजू वाले बेल आइकॉन को भी दबाइए ताकि न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको जल्दी मिल जाए। नमस्कार दोस्तों, आपका ट्रैवल इंडिया ब्लॉग 1.0 में हम बहुत बहुत स्वागत करते हैं। तो सुबह के 6:30 बजे है और हमारी सफ़र जा रही है करजत के यहाँ पे। करजत में जो बौद्धकालीन कोंडाना केव्स है उसे हम एक्सप्लोर करेंगे। अगर पॉसिबल हुआ तो उसी के बाजू में राजमाची फोर्ट है तो उसको भी एक्सप्लोर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, आपका ट्रैवल इंडिया ब्लॉग 1.0 में हम बहुत बहुत स्वागत करते हैं। तो अभी मैं हूँ पनवेल चेकनाका के यहाँ पर जस्ट अभी हम नाश्ता एंड चाय पियेंगे। तो दोस्तों यहाँ से हम जाएंगे राजमाची की तरफ। राजमाची ये 2 फोर्ट का समूह है। इसमें से एक फोर्ट का नाम मनोरंजन फोर्ट है और दूसरे का नाम श्रीवर्धन फोर्ट है। और दोस्तों वहाँ पर एक आर्कियोलॉजिकल प्लेस भी है जिसका नाम कोंडाना केव्स है। तो अभी हम वहीं पे जा रहे हैं और अगर पॉसिबल होगा तो राजमाची भी करेंगे। चलिए कुछ खा पी ले, देन आगे का सफ़र शुरू करेंगे। इंट्रोडक्शन करवाना तो मैं भूल ही गया। तो इस बार हमारे साथ फिर से प्रथमेश मांडवकर एंड धर्मराज है जो हर ट्रैक में हमारे साथ रहता है। देन नए 2 बंदे हमारे ज्वाइंट हुए हैं जो कि हमारे सब्सक्राइबर्स हैं। और ये है तुषार जो कि विले पार्ले से है और सिद्धेश जो कि वाशिम से है। चलिए आगे का सफ़र हम शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स अभी हम हैं खाड़पे गांव के एंट्रेंस पे, जो कि करजत से सीधा आके आप खाड़पे गांव से आपको यहाँ से राइट लेना है, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है कोंडाना लेनी। तो यहाँ से अगर आप सीधा जाते हो तो सीधा रास्ता कोंडाना लेनी की तरफ जाता है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं।
अभी हम पहुंचे हैं कोंडाना केव्स के पार्किंग के यहाँ पे। तो ये देखिए यहाँ पर गाड़ियाँ पार्किंग की है। एंड देन यहाँ से आधे घंटे का ट्रैक है। सो यहाँ से स्ट्रेट जाओगे तो सीधा कोंडाना केव्स के लिए हम अभी ट्रैक करेंगे। तो ये देखिए सारे बंदे लोग रेडी हो रहे हैं और हमारे प्रथमेश मांडवकर। तो चलिए दोस्तों चलते हैं। अशा प्रकारे आम्ही रस्ता हरवलेला आहोत। रस्ता अशा प्रकारे हरवलेला आहे आम्ही। धबधबा बघा, वॉटरफॉल, बहुत सुंदर वॉटरफॉल है यहाँ पे। आपको हम एक्सप्लोर करेंगे। 1 सेकेंड, हम अभी वहीं पर जा रहे हैं। और ये हमारे पत्तू महाशय। तो दोस्तों अभी हम फाइनली कोंडाना केव्स के यहाँ पे पहुँच गए हैं। वो देखिए, आपको दिख रहा रहेगा, वो देखिए सामने। सो रास्ता घूम घूम के हमने कोंडाना केव्स का वाटरफॉल भी आपको दिखाया। और देन अभी हम पहुँच गए हैं कोंडाना केव्स के यहाँ पे। तो चलिए उसको एक्सप्लोर करते हैं। तो फाइनली हम पहुँच चुके हैं कोंडाना केव्स। ये देखिए, वाह क्या स्ट्रक्चर है, आप देख सकते हैं। ये सारे के सारे बौद्धकालीन गुफाएं हैं, पूरे वहाँ तक फैली है। और आप वो वाटरफॉल भी देख सकते हैं, वो देखिए।
साथ एक अंकल है जो यहाँ पर ही रहते हैं, मतलब यहाँ पर यहाँ की पूरी देखभाल करते हैं। तो अंकल यहाँ का मतलब क्या इतिहास है, क्या है, इन केव्स के बारे में कुछ माहिती आप दे सकते हो? सर ये 2500 साल पहले का बुद्ध गुफा है, बुद्धिस्ट बोलते हैं उसको। और ये जो पूरा अभी तो बारिश के टाइम में पूरा वाटरफॉल भर देता है, और उसमें वो सब बच्चे आके सब कोई भी फैमिली में हो तो पूरा मज़ा लेते हैं। और बारिश नहीं रहेगा तो इधर वाटरफॉल तो नहीं रहेगा। और इधर का पूरा सब बस सैटरडे संडे पूरा भर जाता है, मतलब इतना पब्लिक रहता है, 800-900 का ऐसा पब्लिक रहता है सैटरडे संडे, और इतना पब्लिक रहता है सैटरडे संडे। और भी उन लोगों को मालूम नहीं रहते थे, मैं कुछ उसका हिस्ट्री बता देता हूँ। अच्छा, तो अभी ये तो बुद्ध गुफा है सब, और यहाँ पे अभी सामने दिख रहा है वो सामने वो बुद्धिस्ट ये टिपा बोलते हैं, और ये अंदर जो है अब वो आदमी जो खड़ा है आदमी खड़ा हुआ अंदर, उसको बोलते चैत्य गृह, पूरा पूरा चैत्य गृह बोलते हैं। और उसके अंदर जो रहता है वो टिपा है, वो बड़ा टिपा, लेकिन अभी वो तो थोड़ा टिपा है तो वो अच्छे नहीं दिख रहे। और ये जो आगे जो है उसके आगे जो आगे दिख रही है उसको बोलते हैं साला मंडप, ये साला मंडप है उसका, ये विहार बोलते हैं विहार। तो उसमें जो रूम दिख रहा है आपको अभी सामने वो रूम दिख रहे हैं, उसमें पहले 2500 पहले तो साधु लोग रहते थे, अभी साधु लोग। अच्छा, तो साधु लोग के लिए एक वो रूम बनाया था, और उसमें जाके ध्यान करना करते थे वो लोग, स्टडी करते थे। अभी उसके आगे आएगा तो उधर भी तीसरा जो भाग है उसको भी विहार ही बोलते हैं। उधर भी सब वो जो रूम का उसको अभी टूटा है, तो उधर से और उसके आगे जो है वो तो कर्पण किया है वो बच्चे हैं, उसके पीछे 2-3 कुंड है पानी का। हाँ, पानी का 3 कुंड है, अभी उससे पूरा बारिश का पानी भर जाता है, और अभी इसलिए उसको कंपाउंड किया है, उसमें बच्चे जाते हैं, कोई छलांग लगाते हैं, इसलिए वो कंपाउंड किया है। और बारिश खत्म होने का उसका पानी पीने का इस्तेमाल हो जाता है, वो पानी मिलेगा। और उसका भी वो पुल के आगे भी जो है वो 2 रूम दिख रहे हैं। हाँ, वो भी सब ऐसे ही रूम थे, मतलब ये अभी मैंने बताया इधर 20 लोग रहते थे, उनके जो एक रूम है वैसे वो डबी रूम है। थैंक यू। बताओ आपका नाम? अंकुश वारे। अंकुश वारे जी यहाँ पर ही रहते हैं। अगर आप कभी भी अपने फैमिली के साथ या फ्रेंड्स के साथ यहाँ पर आए तो प्लीज़ अगर इनकी मतलब हिस्ट्री के बारे में अगर आपको चाहिए रहेगा तो आप इनसे संपर्क सालिए, यहाँ पर ही रहता है। अदरवाइज़ स्कूल ट्रिप और जो भी क्लासेस का वगैरह ट्रिप रहता है, अदरवाइज़ कोई भी बड़ी ट्रिप हो तो आप यहाँ पर लेके आ सकते हैं। बहुत अच्छी जगह है, जो भी हिस्टोरिकल प्लेस की जो भी कोई काम है जो कि वो सब आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इतने बड़े पहाड़ में इतना पूरा बड़ा स्ट्रक्चर तैयार करना कोई भी आम बात नहीं है, तो आप प्लीज़ यहाँ पर आकर विजिट कीजिए, बहुत अच्छी जगह है। थैंक यू सो मच। धन्यवाद। तो दोस्तों मेरे पीछे आप देख सकते हो कोंडाना केव, वो हमने अभी एक्सप्लोर किया। तो अभी हम जा रहे हैं राजमाची की तरफ। केव्स के यहाँ से लेफ्ट है, यहाँ से हम अभी जाएंगे राजमाची जाके आपको राजमाची एक्सप्लोर करेंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड अपने फ्रेंड्स और फैमिली को शेयर करें।